अभी 50% यहाँ पे ओपन है, 100% वहाँ पे खुलेगा अपना यूपी में। मैंने भी सुना। कैसा था चाचा? बढ़िया। अभी 50% की बज रहा है। रिस्पॉन्स काफी तगड़ी थी। ये नहीं पता होने के बाद ही धड़कने बढ़ा दी। चौधरी अरुण खटाना। टाटा गाड़ी जो कि इधर का ही है, हरिद्वार साइड का ही, और काफ़ी डेंजर वाइब्रेशन। आप लोग वीडियो में बने रहिए, आप लोग को पूरा वाइब्रेशन सुनाते हैं। Extreme bass incoming. This is not a test. Warning, the next sound wave will hit hard. If you're too close, step back now. Last warning, move away or feel the power. Bass impact in 3, 2, 1. Last warning, move away or feel the power. Check complete. Now close your eyes and feel the vocal. Welcome everybody, everybody. This is the DJ. This is the DJ. Anas from Meerut. बहुत ही डेंजर दोस्तों। मतलब ये देख रहे हैं आप लोग, सेटअप मिनी है, इसमें ज़्यादा बेस भी नहीं होगा, लेकिन इतना खतरनाक इसका रेंज है, इतना भयानक बेस हमारा, क्या ही बताऊँ मैं। मतलब हम लोग साइड में जो है लेटे हुए थे, पंकज भैया का जहाँ पे सेटअप अभी रेडी होने वाला है वहाँ पे हम लोग थे, तो अचानक से बहुत ही खतरनाक वाइब्रेशन हुआ, तो हम लोग आए देखने के लिए। तो देखते हैं अचानक से ये सेटअप जो है टेस्टिंग हो रहा है, तो बहुत ही खतरनाक इसका रिस्पॉन्स है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं ये सेटअप पूरा, जो कि आप लोग देख सकते हैं नाम इसका जो है, यह है चौधरी अरुण खटाना। तो देख सकते हैं ये है डीजे का नेम और ये है टाटा। तो रिस्पॉन्स इसका काफ़ी तगड़ा देख सकते हैं दोस्तों। पीछे साइड लोड रहने के कारण आगे में देख सकते हैं पत्थर दे के पूरा जो है इसको लोड को मेंटेन किया गया है। तो चलिए वहाँ का पब्लिक से पूछते हैं थोड़ा रिस्पॉन्स कैसा रहा इस सेटअप का, जो साउंड चेक हुआ उसका रिस्पॉन्स कैसा रहा, कुछ जानते हैं, वहाँ से पूछते हैं भाई लोग से। तो चलिए पूछते हैं। आप सभी का प्यार है क्या यार? प्यार यात्रा में एक नंबर, जितना तारीफ करे कम है भाई। अब सॉरी भैया प्रशासन की वजह से बंद कर रखा सेटअप। अभी 50% की ओपन है। अच्छा, अभी 50% की बज रहा है। रिस्पॉन्स काफ़ी तगड़ी थी। ये नहीं पता, लेकिन हमारा दिल खुश हो गया और हम कुछ नहीं बोलेंगे। बाकी पब्लिक का रिएक्शन देख के एक नंबर। अभी 50% यहाँ पे ओपन है, 100% वहाँ पे खुलेगा अपना यूपी में। उसके बाद दोबारा अपना खटाना दिखाएगा, दोबारा जलवा। अभी 50% पे दिखाया है। मोदीनगर खटाना डीजे। डीजे का नाम क्या हुआ? खटाना बुलचर।
आ जाओ। भाई ये जो सेटअप है वो कितने बेस है इसमें? बाकी अभी तो 8 लगाए। जो रियलिटी बताओ ना, कितने छल्ले ये भी बताओ। वीडियो में दिखा देंगे कितने 14 बेस है और कुछ लाइनर वगैरह ओनली। काफ़ी तगड़ी रिस्पांस थी। बाकी पब्लिक भी बताइए कैसा लगा साउंड चेक आप लोगों को सुन के। मैंने तो एक नंबर का रिजल्ट है गुरु। मैंने भी सुना। कैसा था चाचा? बढ़िया। बीट करते हुए हमारे रूम हटाना। ये जब से रखा जितनी बार ट्रायल लिया, ट्रायल होने के बाद ही धड़कने बढ़ा दी। चलने के बाद क्या करेगा? सही बात। शेर ही कहते हैं खटाना को भी। बस शंकर भगवान हमारे बोल बाबा मोहन राम की भाई हमारे ऑपरेटर साहब हैं हमारे, जो इस गाड़ी को ऑपरेट करेंगे। आप ही बजाते हैं क्या? क्या है आपका नेम? ये वो वाला फिर ये सेटअप कब बजेगी? ये सेटअप बजेगा शाम को 7 बजे। शाम को 7 बजे। कहाँ पे? यहीं से आगे बजते हुए जाएगी। तो चलिए वेट करते फिर से आप सभी का। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से। तो दोस्तों आप लोगों ने देखा साउंड चेक और यहाँ का पब्लिक का रिएक्शन भी आप लोगों ने देखा। काफ़ी भयानक था और लोगों ने जो कहा सुन के थोड़ा अच्छा लगा और सेटअप का रिस्पांस भी सुन के काफ़ी मज़ा आया। क्योंकि मैंने और भी टाटा का आवाज़ सुना, इतना तगड़ा थोड़ा नहीं था, लेकिन 1-2 ही टाटा का आवाज़ सुने जो कि रोड से ही ऐसे ही क्रॉस करा था। बाकी ये रोक के जो है साउंड चेक दे रहे थे अपना, बहुत ही खतरनाक लगा सुनने में। बाकी और भी मिलते हैं अगले वीडियो में साउंड चेक के साथ और मज़ेदार वीडियो के साथ। तो बस आप लोग हमारे वीडियो में एक लाइक और जो भाई लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। बाय बाय।